रंग के बिना होली के बारे में सोच भी नहीं सकते। लेकिन रंग अगर शरीर पर जम जाए तो चुराना बेहद मुश्किल होता है। कोई नहीं चाहेगा कि काला पुता हुआ चेहरा लेकर दूसरे दिन काम पर जाए। आइए जानते हैं होली के जिद्दी रंग को कैसे घर पर आप आसानी से छुड़ा सकते हैं। बेसन में नींबू व दूध मिलाकर उसका पेस्ट बनाकर अपनी त्वचा पर लगाएं। लगभग 15 से 20 मिनट तक इस पेस्ट को त्वचा पर लगा रहने दें और फिर गुनगुने पानी से मुंह हाथ धो लें। खीरे का रस निकालकर उसमें थोड़ा सा गुलाब जल और एक चम्मच सिरका मिला लें। अब इसे अच्छी तरह से मिलाकर पेस्ट तैयार करें और चेहरे को इससे साफ करें। आपके चेहरे पर लगे सारे दाग धब्बे दूर हो जाएंगे और त्वचा खिली खिली हो जाएगी। मूली का रस निकालकर उसमें दूध व बेसन या मैदा मिलाकर पेस्ट बनाएं और उसे चेहरे पर कुछ देर तक लगाए रखने के बाद चेहरा साफ कर लें। ऐसा करने से भी चेहरा साफ हो जाता है। अगर आपकी त्वचा पर ज्यादा गहरा रंग लग गया हो तो 2 चम्मच जिंक ऑक्साइड और 2 चम्मच अरंडी का तेल मिलाकर लेप तैयार कर इसे चेहरे पर लगाएं। अब स्पंज से हल्के हाथों से रगड़कर चेहरा धो लें और 20-25 मिनट बाद साबुन लगाकर चेहरा धोएं। आपकी त्वचा पर लगा रंग उतर जाएगा। जौ का आटा व बादाम का तेल मिलाकर मिश्रण तैयार कर लें। अब इस मिश्रण को त्वचा पर लगाकर रंग को साफ करें। ये स्क्रब की तरह भी कार्य करेगा और रंग छुड़ाने में मददगार होगा। दूध में थोड़ा सा कच्चा पपीता पीसकर मिलाएं। इसके बाद इसमें थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी व थोड़ा सा बादाम का तेल मिक्स करें और करीब आधे घंटे बाद चेहरा धो डालें। संतरे के छिलके व मसूर की दाल व बादाम को दूध में पीसकर पेस्ट बनाएं। अब इस तैयार उबटन को पूरी त्वचा पर लगाकर मसाज करें और चेहरा धो लें। आपकी त्वचा साफ होगी और उसमें निखार आएगा। और एक खास बात का ख्याल जरूर रखें। होली के बाद कम से कम 1 हफ्ते तक स्किन की देखभाल करना बहुत जरूरी है। चेहरे पर किसी भी तरह के ब्लीच या फिर फेशियल का इस्तेमाल 1 हफ्ते तक बिल्कुल भी न करें। इस पूरे हफ्ते में स्किन को अपना केमिकल बैलेंस खुद करने का मौका दें। हमारी आपसे अपील है कि होली खुशियों का त्योहार है और इसे हंसी खुशी से ही मनाएं। केमिकल वाले रंगों के इस्तेमाल से बचें। किसी को भी जबरदस्ती रंग न लगाएं। होली में गिले शिकवे मिटाएं और पुरानी से पुरानी दुश्मनी को भुलाकर दोस्त बन जाएं।